Good morning, everyone. So we are discussing your live quiz. So the first question here is, an element with atomic number 20 will be placed in which period of the periodic table? Ab agar tumhe atomic number de rakha hai 20, so we'll simply write the electronic configuration. So configuration of that element will be 1s2, 2s2, 2p6. तो यहाँ तक हमने 10 इलेक्ट्रॉन्स फिल कर लिए. सो विल नेक्स्ट मूव ऑन टू 3s2, 3p6. सो 18 एंड वी हैव 2 लेफ्ट. अब पहले आ जाएगा मेरा 4s. अब क्योंकि मेरा लास्ट इलेक्ट्रॉन इज गोइंग इनटू 4s, मतलब फोर्थ पीरियड. सो मेरा एलिमेंट जो है वो फोर्थ पीरियड को बिलोंग करेगा. सो द करेक्ट आंसर हियर वुड बी B. Second है, which among the following statements is correct? Statement बतानी है कि कौन सी correct है और कौन सी incorrect है. An orbital containing an electron having quantum number n is equal to 2, l is equal to 0, m is equal to 0 is spherical. अब देखो, n is equal to 2 मतलब second shell और इसके बाद l is equal to 2 मतलब 2s. तो 2s में m की value 0 होती है, correct. S की value, spin quantum number can be +1/2 or it can be -1/2. Spherical है, yes, 2s is spherical. So A correct है. Second is, the frequency of X-rays is less than that of radio waves, which is not correct. Frequency तो radio waves की ज़्यादा होगी. Third is, all photons have same energy. अब photon, किसी भी photon की जो energy है, that depends on its frequency. So energy of any photon is directly proportional to its frequency. Ab frequency photon ki different hoti hai, yes. So all photons have same energy. So this is incorrect. A constant value nahi hai. It depends on its frequency. Ab agar tumhe bola hai ki koi monochromatic light hai, monochromatic ke sare photons jo honge unki energy barabar hogi. That's true. So isliye C incorrect. So as intensity of the light increases, its frequency also increases. This is not true. ये तो हमें photoelectric effect, मतलब जब हमने particle nature पे निकाला था light का, तभी देख लिया था कि intensity has no relation with energy, frequency does. So first का answer B, second का answer A. Third is, correct order of radius of first orbit of hydrogen, helium positive, lithium 2 positive and beryllium 3 positive. अब ये सारे के सारे क्या हैं? Single electronic species. जब भी मेरे पास सिंगल इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज होगी, देन वील अप्लाई बोहर्स मॉडल टू इट. एंड अकॉर्डिंग टू बोहर्स मॉडल, रेडियस ऑफ एनी ऑर्बिट, nth ऑर्बिट, इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू n स्क्वायर बाय z, राइट. अब n स्क्वायर बाय z, तो अब उसने बोला है रेडियस ऑफ फर्स्ट ऑर्बिट, मतलब उसने बोल दिया कि n की वैल्यू तो सबके लिए 1 ही है. तो n की वैल्यू इज 1 फिक्स्ड. So we'll just see the relation. इसका मतलब RN क्या हो जाएगा मेरा? Inversely proportional to the value of Z. And clearly Z मेरा beryllium का maximum है. So radius will be maximum for beryllium. Sorry, minimum for beryllium 3 positive. The third का answer हो जाएगा A. Clearly hydrogen, helium positive, then lithium 2 positive, and then beryllium 3 positive. So correct answer would be A. Inversely proportional, because radius is inversely proportional to the atomic number. So from that we've calculated. Fourth question is, the kinetic energy of a particle is doubled, its de Broglie wavelength becomes. Ab dekho, de Broglie wavelength ka matlab lambda is equal to h upon mv, right? तो अब अगर मैं यहाँ पे सब्सटीट्यूट करूँ, और हमें पता है कि काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर. सो दिस विल बिकम इक्वल टू रूट टू एम इनटू काइनेटिक एनर्जी. अब उसने बोला है इफ द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पार्टिकल इज डबल. अब अगर ये डबल हो गया, सो क्लियरली डी ब्रॉगली वेवलेंथ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रूट ऑफ काइनेटिक एनर्जी. सो इट बिकम्स 1/√2 times. So fourth का आंसर जो है वो हमारा हो जाएगा
D. Right? After that, we have the outermost electronic configuration of most electronegative element. A most electronegative element ka matlab hai hamare paas fluorine. Most electronegative is fluorine. And fluorine is 1s2, 2s2, 2p5. Basically, it is in halogen. Halogen mein hamara fluorine lie karta hai. So, general configuration ho jayegi ns2 np5. General configuration pooch rakhi hai, so it will be ns2 np5. Next is the valence shell electronic configuration of an element is ns2 np4. ns2 np4. The atom belongs to alkali metals, matlab group 1 ki baat kar raha hai. Chalcogens matlab group 16. Noble gases matlab group 18 and halogen is group 17. Aur hume in sab ki general configuration bhi pata hai. This is ns1, this is ns2 np4, which is oxygen, 2s2 2p4. This is ns2 np6. Noble gases fully filled. Aur ye hota hai ns2 np5. So ns2 np4 jo hai wo hamari hogi chalcogens ki, which is oxygen, sulfur, selenium, tellurium and polonium. So us family ko hum bolte hain chalcogens. Then the next question is, an orbital has spin quantum number +1/2 and magnetic quantum number +2. Okay, it cannot be presented. Ab dekho, bahut hi simple hai. Ab hame pata hai ki n ki value jo hai, that can be 1, 2, 3, anything. Aur jo L ki value hai, that varies from 0 to n minus 1, correct? L ki value meri depend karti hai n ki value pe, principal quantum number pe, and ML depends on the value of L. Ab question mein hame kya de rakha hai ki ML ki value de rakhi hai tumhe +2, right? Iska matlab L kya hoga? L can be 2 or L can be 3 or aage kuch bhi, right? So L ki value 2 matlab ye ho jayega mera d orbital. L ki value 3 matlab s orbital. Ab question hai, it cannot be present in, kyunki s orbital ke liye L ki value 0 hai, so ML ki value has to be 0 only. P orbital ke liye L ki value 1 hai, तो ML हो जाएगा मेरा -1, 0 and +1, +2, इसको नहीं belong करेगा. So it cannot belong to S and P. So the correct answer would be C, both 1 and 2. 7th का answer हो जाएगा C. Then we have next question, which is the calculated value of spin only magnetic moment of Fe+3. अब Fe हमारा होता है 26. So configuration likh le, 1s2, 2s2, 2p6 10 filled, 3s2, 3p6, 4s2. Kitne? 20 filled. Uske baad 3d, 6. Ab usne to mein bola hai, Fe+3 ki baat kar raha. So Fe+3 matlab 3 electron nikal do, 4s ke pehle 2 electrons jayenge and finally 3d. So it will be 3p6, 3d5. And 3d5 if we look at, so Hund's rule ke according follow karenge filling, so it will be 1, 2, 3, 4 and 5. Iska matlab in Fe+3 the number of unpaired electrons will be equal to 5. Unpaired electrons mere paas 5 hain, so magnetic moment ki value kitni ho jayegi, root n into n+2 Bohr magneton, which will be equal to root 35, and it will come out to be 5.92. So for 8, the correct answer would be D again. Next question is 9th. The ratio of E2 minus E1 and E4 minus E3 for hydrogen atom is approximately equal. Ab dekho, agar main hydrogen atom ki baat kar rahe hain, hydrogen atom ke liye bhi apply only
Bohr model, or according to Bohr, energy for any nth orbit is given by minus 13.6 z square. अब क्योंकि उसने हमें बोल रखा है कि हाइड्रोजन है तो z की वैल्यू विल सिंपली टेक 1. ये कितना आ जाएगा? By n square. Z square by n square electron volt. अब वो तुम्हें बोल रहा है कि you have to calculate the ratio of E2 minus E1 to E4 minus E3. You have to calculate this value. So just simply 13.6 ऊपर नीचे cancel हो जाएगा. So it will be 1 minus 1 by 4. Divide करेंगे 1 by 9 minus 1 by 16. 1 upon n square है ना, तो delta n की value ही हो जाएगी. So this will come out to be 108 upon 7. You can just simply solve this and you'll get the answer to be 15. So the correct answer of question number 9 will be C, which is 15. Then we have next question. How many electrons will have M, which is magnetic quantum number 0 in Fe plus 3? Of Fe plus 3, so have we've already seen configuration. Fe plus 3 directly utha lete hain pehle se. So both are 3d5, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 and 3d5. Yeh hai hamara Fe plus 3. Ab wo pooch raha hai ki isme se kitne electrons hain jinka magnetic quantum number 0 hai. Ab magnetic quantum number M is equal to 0. Kis kis mein hota? S mein hota. Ab S ke aur vital kitne hai? Dekh lo. So, ये दो इलेक्ट्रॉन्स के लिए m जीरो होगा, इन दो के लिए भी m जीरो होगा, और 3s के लिए भी m की वैल्यू जीरो, राइट? अब अगर मैं p ऑर्बिटल देखूं, सो फॉर एनी p ऑर्बिटल हमारे पास m की वैल्यू जीरो प्लस वन एंड माइनस वन होती है. इसका मतलब जो टोटल 6 इलेक्ट्रॉन्स है मेरे p में, उनमें से दो इलेक्ट्रॉन्स ऐसे होंगे जिनके लिए जीरो होगा. तो यहां से भी कितने आ जाएंगे? 2. एंड 3p से भी कितने आ जाएंगे? 2. सो फाइनली एंड 3d, अब d ऑर्बिटल की अगर बात करें, और d ऑर्बिटल के लिए m की वैल्यू क्या हो जाएगी? 0 प्लस 1 प्लस 2 माइनस 1 एंड माइनस 2. इसका मतलब जो 5 फोल्ड डिजेनरेसी है, और ये 3d5 में तो हमारे पास सब में एक एक है. इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन ऐसा होगा जिसके लिए m की वैल्यू 0 भी होगी. तो यहाँ से हमारे पास आएगा एक इलेक्ट्रॉन. सो टोटल, इन टोटल विल गेट 2, 4, 6, 8, 10 एंड 11. सो करेक्ट आंसर फॉर 10th विल बी 11, व्हिच इज सी. नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11th, व्हिच इज द वर्क फंक्शन फॉर अ मेटल इज 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. उसने तुम्हें बोल दिया कि वर्क फंक्शन व्हिच इज W नॉट इज गिवन 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट टू एमिट अ फोटो इलेक्ट्रॉन ऑफ जीरो वेलोसिटी. जीरो वेलोसिटी का मतलब उसने तुम्हें बोल दिया कि काइनेटिक एनर्जी उस फोटो इलेक्ट्रॉन की जीरो है. फ्रॉम द सरफेस ऑफ द मेटल द वेवलेंथ ऑफ द इंसिडेंट लाइट शुड बी. अब देखो, इसका मतलब जब काइनेटिक एनर्जी जीरो है, हमें पता है कि काइनेटिक एनर्जी व्हिच इज एच न्यू इज डिवाइडेड इनटू वर्क फंक्शन एंड काइनेटिक एनर्जी. अब उसने बोल दिया कि काइनेटिक एनर्जी तो जीरो है क्योंकि वेलोसिटी जीरो है. सो विल जस्ट सिंपली यूज एच सी बाय लैम्डा विल बी इक्वल टू 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. अब हमें पता है कि 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इज इक्वल टू 1.6 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 जूल्स, क्योंकि एच की वैल्यू जूल्स में होगी ना. सो विल डू द कन्वर्जन फर्स्ट. सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज विच इज 6.626 इंटू 10 टू द पावर माइनस 34 मल्टीप्लाई बाय 3 इंटू 10 टू द पावर 8 विच इज, दिस इज जूल सेकेंड, दिस इज मीटर पर सेकेंड. डिवाइड कर देंगे 4 इंटू 1.6 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19. ये आ जाएगा मेरा वेवलेंथ. अब क्योंकि ऑप्शंस में एंगस्ट्रॉम दे रखा है, सो विल कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ लैम्डा इन टर्म्स ऑफ 10 टू द पावर माइनस 10 मीटर. सो इसका आंसर कुछ 3.1 इंटू 10 टू द पावर माइनस 7 आएगा, विच इज इक्वल टू 3100 angstrom.
So for this question, the correct answer would be D. D will be correct. Simple formula लगाया है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं किया. Easily can be done. अब उसके बाद which set of quantum number belong to highest energy? तुम्हें चार दे रखे हैं quantum numbers का set. तो हम यहाँ से और vital देखेंगे, right? So for two, n की value 2, l की value 1. मतलब it is talking about 2p. n की value 2, l की value 0. मतलब 2s. n की value 3, l की value 0. मतलब 3s. n की value 4, l की value 1. मतलब 4p. Simple. अब हमें क्या पता है for any polyelectronic species. तो polyelectronic species के लिए energy जो है that is directly proportional to n plus l value. N plus l की value determine कर लेंगे and we'll get the order. Out of the four, हमें पता है कि 4p की energy सबसे ज़्यादा होगी. Then we'll have, अब देखो, 3s, 2 plus 1, इसके लिए क्या हो जाएगा? 2 plus 1, इसके लिए 3 plus 0. Energy कम किसी हो जाएगी? 2p की. So this will be 3s. Then we'll go to 2p and then we'll have 2s. So highest energy will be for 4p, which is option D. The next is the maximum amount of barium sulfate that can be formed by mixing. Right, that can be obtained by mixing 0.5 moles barium chloride and H2SO4. ठीक है, अब मेरे पास है barium chloride and H2SO4. Right, अब ये दोनों react करेंगे, they will give you barium sulfate plus HCl और balance करेंगे तो यहाँ पे 2 आ जाएगा. Simple, it means 1 mole of barium chloride will react with 1 mole of H2SO4 to give you 1 mole of barium sulfate and 2 moles of HCl. Ab kitna amount de rakha hai? Initially, we have 0.5 moles of barium chloride and 1 mole of H2SO4. Aur ye dono humare paas present nahi hai, right? So according to this, 1 mole aur 1 mole react kar raha hai barium chloride aur H2SO4 ka, iska matlab yahan pe koi limiting agent present hai. Limiting agent is the one which is consumed first. Iska matlab barium chloride will be my limiting reagent or H2SO4 will become my excess reagent. Iska matlab limiting reagent will decide ki mera product ka amount kitna banega. So 1 mole of barium chloride will give you 1 mole of barium sulfate. So after the reaction is complete, barium chloride khatam ho jayega. Iska 0.5 ke sath 0.5 react karega, so 0.5 will be left. बेरियम सल्फेट कितना बनेगा? 0.5 और ये बन जाएगा 1.0. So the question is the maximum amount of barium sulfate that can be produced will be 0.5. So 13th का आंसर हो जाएगा A. Next is radial part of the wave function. Radial part of the wave function depends on quantum numbers. अब radial part हमें पता है कि psi जो हमारा हम उसको r theta and pi में हमने जो polar coordinates में किया था तो हमने उसको दो part में divide किया था. पहला था एक radial part, दूसरा था angular part, right? So radial part of this wave function depends on the value of n and l, right? And the angular part depends on l and ml. अब हमें पता है कि Schrödinger wave equation से actually 3 set of quantum numbers आए थे, which is n, l and ml, और ये हमारे orbital को define करने के लिए sufficient है. So the radial part of the wave function depends on the quantum numbers n and l. So 14th का correct answer हो जाएगा D. Then 15th we have, by what factor the velocity of an electron in a Bohr's orbit
for a hydrogen atom will change if the value of principal quantum number is doubled, right? By what factor velocity of an electron in a Bohr orbit for a hydrogen atom, again Bohr ki baat kar rahe hain, for any Bohr model हमारा जो वेलोसिटी ऑफ एनी इलेक्ट्रॉन इन nth ऑर्बिट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द वैल्यू ऑफ z बाय n. अब उसने क्योंकि बोला है हाइड्रोजन एटम, इसका मतलब z की वैल्यू तो 1 हो गई, विल चेंज इफ द वैल्यू ऑफ प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. अब उसने बोला है कि n की वैल्यू इज नाउ 2n, डबल कर दिया, ठीक है, n की वैल्यू हैज नाउ चेंज्ड. तो हमारी जो वेलोसिटी है वो कितनी हो जाएगी, जैसे अगर v1 लिया तो हो जाएगा 1 बाय n, v2 क्या हो जाएगा 1 by n dash which is 2n. So अब मेरा v2 क्या हो जाएगा 1 by 2 into v1. तो इसका मतलब जो मेरी velocity है that will be halved, आधी हो जाएगी, क्योंकि inversely proportional है, right? अगर वो double हुआ तो ये आधा हो जाएगा. So 15th का answer हो जाएगा a. Next question is, which of the following statements are correct for an electron with n key value 4, if n key value is 4 and m key value is minus 2, right? उसे तुम्हें बोला है कि m key value minus 2 है और n key value 4 है. अब देखो, ml की value जो है वो depend करती है minus l to plus l including 0, है ना? अब उसे तुम्हें दे दिया कि ml की वैल्यू इज माइनस टू, इसका मतलब l क्या हो सकता है यहाँ पे, इट कैन बी टू, मिनिमम टू होगा, इट कैन बी थ्री, एंड इतना ही हो सकता है क्योंकि n की वैल्यू फोर भी स्पेसिफाइड है. क्यों? क्योंकि n की वैल्यू अगर फोर है तो l कैन बी जीरो, नॉट राइट, जीरो वन टू एंड थ्री, ओनली जीरो टू n माइनस वन होती है ना. सो इट कैन बी l की वैल्यू टू, l की वैल्यू टू का मतलब it can be d orbital, n की value 3 मतलब it can be f orbital, right? So अब statement देखेंगे, which of the following statements are correct? The electron may be in a d orbital, yes it might, correct? B is the electron is in fourth electronic shell, yes. The electron may be in p orbital. अब p orbital के लिए l की value 0 है और ml की value can be plus 1, 0 या माइनस वन, माइनस टू तो नहीं हो सकती, तो दिस इज इनकरेक्ट. द इलेक्ट्रॉन मस्ट हैव स्पिन क्वांटम नंबर प्लस वन बाय टू, मस्ट हैव, मस्ट, इट माइट, इट कैन बी प्लस वन बाय टू, इट कैन बी माइनस वन बाय टू, कुछ भी हो सकता है एक इलेक्ट्रॉन का. सो इट्स नॉट स्पेसिफिकली प्लस वन बाय टू, इसलिए डी बी मस्ट की वजह से गलत हुआ है. सो फॉर 16th द आंसर विल बी ए एंड B. Next है हमारे पास, which of the following statement are false about H3PO2, false पूछा है, right? अब H3PO2 एक acid है और इनके लिए हमें structures पता होने चाहिए, ठीक है? This is my H3PO2. इसका मतलब इसमें सिर्फ एक ही एसिड एक हाइड्रोजन है, सो इसलिए n फैक्टर फॉर H3PO2 इज ऑलवेज 1, मतलब इट इज मोनोबेसिक, राइट? मोनोबेसिक है. फर्स्ट स्टेटमेंट तो ऑब्वियसली ट्रू हो गई, आई मीन फॉल्स है तो इसलिए आंसर हो गया, सो ये करेक्ट हो गया. इट इज फॉल्स पूछा है तो ट्राइबेसिक तो नहीं है, मोनोबेसिक है, सो फॉल्स. B is 1 mole of it is neutralized by 0.5 moles of calcium hydroxide. अब calcium hydroxide क्या है? उसके पास तो दो OH है ना? So it is diacidic, right? If I do the reaction, तो H3PO2 reacting with COH twice. अब इसका end factor क्या है? 1 और इसका एंड फैक्टर 2, सो 1 मोल ऑफ दिस विल बी न्यूट्रलाइज्ड बाय हाफ ऑफ दिस, सो दिस इज करेक्ट. सो ये स्टेटमेंट इज करेक्ट,
Then C is, for its salt, Na, H2PO2, equivalent mass. So this statement is true, but यहाँ पे answer नहीं होगा क्योंकि उसने false पूछा, right? For its salt, Na, H2PO2, equivalent mass is equal to half of the molecular, मतलब वो पूछ रहा है, equivalent mass half का मतलब N factor 2 होगा, वो ये पूछ रहा है, right? N factor 2 होगा तो equivalent mass, क्योंकि हमें क्या पता है कि equivalent weight is equal to molecular weight by N factor. N factor की value अगर 2 होगी तो equivalent weight आधा हो जाएगा. अब अगर हम Na H2PO2 बना रहे हैं, right? During its reaction, अब NaOH के साथ जब ये react करेगा, तो इसका भी N factor 1, NaOH का भी N factor 1, और इस molecule के लिए भी N factor 1. So, N factor for Na2HPO2 is 1 rather than 2. So, this statement is also false. तो इसलिए answer हो जाएगा. उसके बाद D is 2 moles of it is neutralized by 2 moles of NaOH. अब इसका N factor 1 और इसका N factor भी 1. So, 1 mole, 1 mole के साथ react करेगा, तो 2 mole, 2 के साथ react करेंगे. So, this statement is true, but इसका answer D नहीं होगा. So, for 17th, the answer would become A and C. क्योंकि उसने false पूछा है. That's it. ये याद रखना. So, 17th का answer हो जाएगा AC. Then we have double titration का एक question है. A mixture of 0.84 grams of NaHCO3, 4 grams of NaOH and 10.6 grams of Na2CO3 is dissolved in 100 ml water. The solution obtained is thus titrated with HCl. अब अगर हम options देंगे तो दोनों के साथ use करा हुआ है. तो पहले तो simply क्या करते हैं? जब हम पहले use कर रहे हैं NaHCO3, mixture देख लेते हैं. तीनों का है ना? NaHCO3, Na2CO3 and NaOH, ठीक है? अब 0.84 grams, तो इसके moles कितने हो जाएंगे? 0.84 by 84, तो ये आ जाएगा 0.01. Na2CO3 के moles कितने हो जाएंगे? 10.6 divided by 106, which is 0.1. Then we have NaOH. NaOH we have 0.4, sorry. It is 4.0 grams. इसको हम divide करेंगे 40 से, so it will be again 0.1. हमारे पास मतलब 0.1 मोल NaOH है, 0.1 मोल Na2CO3 है और NaHCO3 भी 0.01 है, right? अब सबसे पहली चीज N factor लिख लेते हैं, तो N factor for NaHCO3 is 1, N factor for Na2CO3 is 2, and N factor for NaOH is again 1. अब क्या करना है? हमें दो तरह से इसकी टाइट्रेशन करनी है. पहला है एंड पॉइंट यूजिंग फिनॉल 3. अब अगर हम इस बेसिक मिक्सचर को फिनॉल्फ्थलीन के साथ मतलब इंडिकेट करेंगे, so whenever we use phenolphthalene, तो phenolphthalene के केस में हम बोलते हैं कि the milli equivalent of the acid used, क्योंकि इसका basic mildly basic होता है pH, so it will be equal to the milli equivalent of NaOH, तो पूरा react करेगा, right? Plus half of the milli equivalent of Na2CO3, right? अब उसने हमें क्या डेटा दे रखा है? उसने हमें डेटा दे रखा है कि हम HCl यूज कर रहे हैं इज 0.5 मोलर. सो विल जस्ट सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज. सो ये हो जाएगा मेरे पास इस टाइम पे मिली की वैलेंट हो जाएगा, मिली की वैलेंट 0.5 मोलर इनटू वॉल्यूम इन लेट्स से मिलीलीटर्स वी टेक. ये हो गया मेरे मिली की वैलेंट विल बी इक्वल टू, अब इक्विवेलेंट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? मोल्स इनटू एन फैक्टर. तो ये आ जाएगा मेरे पास इसका एन मोल्स है 0.1 इनटू एन फैक्टर 1 प्लस हाफ ऑफ 2 इनटू अगेन Na2CO3 इज 0.1.
अब एक चीज और याद रखना कि मोल्स इनटू एन फैक्टर इज ग्राम इक्विवेलेंट्स, पर यहाँ पे हमने वॉल्यूम इन मिलीलीटर्स लिया है. सो विल बट यू हम मिली इक्विवेलेंट और इक्विवेलेंट्स को कन्वर्ट कर रहे हैं. विल जस्ट मल्टीप्लाई दिस बाय 1000. जब हम इसको सॉल्व करेंगे सो इट विल बी 0.1 प्लस, ये कैंसिल हो जाएगा ना, सो 0.1 प्लस 0.2, 0.2 इनटू दिस विल बी 200, 200 बाय 0.5, तो ये आ जाएगा मेरा 400 ml. फाइन, अब तुमसे क्या पूछा है, अगर हम यही रिएक्शन को यूज करें फिनोलेफ्थालिन के साथ, सॉरी मिथाइल ऑरेंज, अगर मैंने मिथाइल ऑरेंज लिया इफ वी आर यूजिंग मिथाइल ऑरेंज, अगर मिथाइल ऑरेंज यूज करेंगे तो इस टाइम पे एट एंड पॉइंट, इस टाइम पे अब मिथाइल ऑरेंज तो पूरा रिएक्ट करवाता है, सो इस टाइम पे मिली इक्विवेलेंट्स ऑफ द एसिड विल बी इक्वल टू मिली इक्विवेलेंट्स ऑफ NaOH प्लस मिली इक्विवेलेंट्स ऑफ Na2CO3 प्लस मिली इक्विवेलेंट्स ऑफ NaHCO3, राइट. इस टाइम पे तीनों कंप्लीटली रिएक्ट करेंगे, इसका मतलब 0.5 इंटू वी डैश, अगेन ML ले लेते हैं, विल बी इक्वल टू 1000. अब ये कितना था, 0.1. अभी हम दो सेपरेट टाइट्रेशन कर रहे हैं, रिमेम्बर दिस, तभी हमने टोटल लिया है. प्लस ये आ जाएगा 0.1 इंटू 2.2 प्लस 0.01. सो व्हेन वी विल सॉल्व दिस तो वी डैश हमारा आ जाएगा 620 ml. सो हमें पता चल गया कि अगर ये टाइट्रेशन हम फिनोलेफ्थालिन के साथ लेके करते हैं तो हमारा एंड पॉइंट कब आएगा, जब 400 ml HCl यूज हो जाएगा. एंड इफ वी डू दिस रिएक्शन यूजिंग मिथाइल ऑरेंज एज द इंडिकेटर, तब हमारा जो एंड पॉइंट आएगा वो आएगा जब 620 ml डल जाएगा, राइट. अब हम क्वेश्चंस के वो चेक कर लेते हैं कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ऑप्शंस देख लें. ऑप्शन ए इज द मिक्सचर, राइट, द वॉल्यूम ऑफ एच सी एल यूज एट फिनोल्फथलिन एंड पॉइंट, करेक्ट ही पूछ रहा है ना. 400 ml ये हमने कैलकुलेट कर लिया, यस. एट मिथाइल ऑरेंज 84 ml, इनकरेक्ट. द वॉल्यूम ऑफ एच सी एल यूज एट मिथाइल ऑरेंज एंड पॉइंट आफ्टर फिनोल्फथलिन. अब वो कह रहा है कि अगर हम फिनोल्फथलिन के बाद मिथाइल ऑरेंज डालें, मतलब इन द सेम टाइट्रेशन वी कैरी आउट, डबल टाइट्रेशन करें, सो पहले 400 ml पे आएगा, ठीक है, उसके बाद बाकी करेक्ट. तो इसलिए सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा. द रीजन इज कि जब हमने 400 ml डल गया उस टाइम पे NaOH पूरा कंज्यूम हो चुका है और आधा मेरा Na2CO3 भी न्यूट्रलाइज हो चुका है. बचा क्या है मेरे पास रिएक्शन मिक्सचर में, आधा इक्विवेलेंट Na2CO3 और पूरा जितना हमने लिया था इनिशियल NaHCO3. सो दैट इज ऑल्सो फाइन. द वॉल्यूम ऑफ HCl यूज्ड एट फिनोल्फथालिन एंड पॉइंट आफ्टर मिथाइल ऑरेंज. सो अगर हम मिथाइल ऑरेंज के बाद फिनोल्फथालिन डालेंगे तो देयर विल बी नो एंड पॉइंट, क्योंकि वो तो कंप्लीटली रिएक्ट करवाता है. सो ऑप्शन डी इनकरेक्ट हो जाएगा. सो फॉर 18 द करेक्ट आंसर वुड बी ए एंड सी, अगेन सेम एज 17. Then we have next question. The highest oxides of this these of elements of sodium to chlorine separately, which diagram represents the pH? अब देखो हमारे पास अल्कली मेटल्स जो हैं, अल्कली मेटल्स हमारे क्या होते हैं, अल्कली मेटल ऑक्साइड्स आर बेसिक, बेसिकली मेटालिक ऑक्साइड्स जो होते हैं वो हमारे होते हैं बेसिक इन नेचर, और जो हमारे नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स होते हैं वो होते हैं एसिडिक इन नेचर, राइट. इतना हमें डेटा पता है. इसका मतलब जब हम सोडियम से यहाँ जाएंगे तो बेसिक है, मतलब इनके लिए पीएच क्या होगा, ग्रेटर देन 7, और एसिडिक है, इनके लिए पीएच क्या होगा, लेस देन 7. दैट्स ऑल वी नो, राइट. तो इनिशियली अगर हम
एल्सियम मेटल से शुरू करें तो पहले पीएच ग्रेटर देन 7 होगा, देन डिक्रीज होगा, सी रूल आउट हो गया, राइट? उसके बाद अब तुमसे तुम्हें क्या पता है कि Al2O3 जो हमारा होता है, ये होता है हमारा एम्फोटेरिक इन नेचर. एम्फोटेरिक का मतलब जिसका मतलब जो एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्ट करते हैं, तो ये कुछ न्यूट्रल जोन में होता है. सो दैट ऑल वी नो. सो यहाँ पे इसलिए इसने इसको एसिडिक में डाल रखा है, इसलिए ये इनकरेक्ट हो गया, डी ऑप्शन इसलिए हमने इनकरेक्ट कर दिया. देन वी हैव Al2O3, दिस इज फाइन. अब उसके बाद P4, ए ऑप्शन में क्या है, ये P4 होता है, हमें क्या पता है, पीट पी फॉस्फोरस इज नॉन मेटालिक, तो इसका तो एसिडिक होना चाहिए, इसलिए ये भी गलत होगा. दिस इज करेक्ट, तो आंसर बी हो जाएगा. द रीजन इज पहले मेटालिक ऑक्साइड विच इज Na2O एंड MgO, ये दोनों है हमारे पास बेसिक इन नेचर, इनके लिए पीएच इनके लिए ज्यादा है, और एल्यूमिनियम और सिलिकन लाई करते हैं कहीं बीच में, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा न्यूट्रल होते हैं, एंड ऑल दीज आर नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स, तो ये सारे एसिडिक हैं, तो इनके लिए पीएच होगा वो लेस देन 7 होगा. सो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी. देन वी हैव क्वेश्चन नंबर 20, व्हिच इज द ग्राफ शोज द वेरिएशन ऑफ फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी, फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी विद द नंबर ऑफ प्रोटॉन्स फॉर सम एलिमेंट्स, ठीक है? उसे तुम्हें बोला है कि आयनाइजेशन एनर्जी, फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी, अब हमें पता है कि आयनाइजेशन एनर्जी अलोंग, अब नंबर ऑफ प्रोटॉन इंक्रीज कर रहे हैं, नंबर ऑफ प्रोटॉन का इंक्रीज करते हैं जब वी मूव अलोंग द पीरियड. सो आयनाइजेशन एनर्जी अलोंग द पीरियड ऑन मूविंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, हमें पता है कि जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं एक पीरियड में, तो हमारा जो साइज है वो डिक्रीज करता है, इसका मतलब मेरी आयनाइजेशन एनर्जी विल इंक्रीज, इसका मतलब जैसे जैसे हम प्रोटोन डाल रहे हैं वैसे आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ेगी. यस, सो दिस इज फाइन. अब तुमसे एक और चीज, अब अगर हम पूरे पीरियड में देखें तो हमें पता है कि नोबल गैसेस हैव मैक्सिमम आयनाइजेशन एनर्जी, क्यों? ड्यू टू देयर फुली फिल्ड कॉन्फिगरेशन, है ना, उनकी फुली फिल्ड कॉन्फिगरेशन होती है, तो दे आर नॉट रियली ड्यू टू फुली फिल्ड, दे आर नॉट रेडी टू गिव एन इलेक्ट्रॉन. आयनाइजेशन का मतलब है कि ए से हम ए पॉजिटिव प्लस इलेक्ट्रॉन, हम उसको आयनाइज कर रहे हैं किसी भी एलिमेंट को, राइट? अब मतलब इसका मतलब कि क्यू और वाई जो ये दो पीक्स हैं, ये दोनों नोबल गैसेस हो सकते हैं. एक प्रोटॉन नोबल गैसेस के बाद बढ़ेगा, मतलब ये क्या हो जाएगा मेरा अल्कली मेटल, राइट? अब ये हो गया NS1. अब उसके बाद देखो एलिमेंट्स ऑप्शन देखें, एलिमेंट्स क्यू एंड वाई, एलिमेंट्स क्यू एंड वाई आर इन द सेम पीरियड ऑफ द पीरियोडिक टेबल. अब एक बार देखो, वन यहाँ से हमारा पीरियोडिक टेबल शुरू होता है अल्कली मेटल से, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, राइट? तो ये सारे एक पीरियड में है, यस, बट क्यू एंड वाई विल लाई इन द सेम ग्रुप, सो इसलिए ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, क्यू एंड वाई सिंस लाई इन द सेम ग्रुप, तो इसलिए ए मेरा हो गया इनकरेक्ट. देन द जनरल इंक्रीज फ्रॉम आर टू वाई, अब वो बोल रहा है कि आर टू वाई का जो इंक्रीज है दैट इज ड्यू टू इंक्रीजिंग अटोमिक रेडियस. ओहो, एक और चीज, आयनाइजेशन एनर्जी इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू साइज, क्योंकि मेरा साइज डिक्रीज हो रहा था इसीलिए मेरी आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ रही थी, ठीक है? तो इट इज ड्यू टू डिक्रीजिंग अटोमिक रेडियस. सो इसलिए बी भी हो गया मेरा इनकरेक्ट, मेरा साइज डिक्रीज कर रहा है तभी मेरी आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज कर रही है. नेक्स्ट इज द स्मॉल डिफरेंस बिटवीन एस एंड टी, एस एंड टी. अब एस एंड टी अगर हम ध्यान से देखें
तो S होगा मेरा alkaline earth metal, मतलब NH2 configuration, and T is the next which is 13, तो ये हो जाएगा NH2NP1 configuration, right? So अगर हम यहाँ से देखें कि अगर हमें S और T से निकालना है, तो यहाँ पे हमारे पास S से इलेक्ट्रॉन जाएगा और यहाँ पे P से जाएगा. हमारे पास किसकी पेनिट्रेशन पावर ज्यादा होती है? S की, और प्लस वो फुली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन भी है, तो दिस इज स्टेबल. और अगर मैं इसका S पॉजिटिव बनाऊंगी तो वो हो जाएगा NS1, फुली फिल्ड से उसको तुम कम स्टेबल में लेके जा रहे हो. अगर इसका T पॉजिटिव बनाया तो वो हो जाएगा NS2, मतलब ये आयनाइज होने के बाद स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है. द स्मॉल डिक्रीज बिटवीन एलिमेंट्स एस एंड टी इज ड्यू टू डिफरेंस इन पेनिट्रेशन इफेक्ट ऑफ देयर वैलेंस इलेक्ट्रॉन. तो दिस इज ट्रू कि पेनिट्रेशन इफेक्ट डिफरेंट है, क्योंकि एस में हमारे पास एस से इलेक्ट्रॉन जाएगा और टी में हमारे पास पी से इलेक्ट्रॉन जाएगा, और एन एस की पेनिट्रेशन ज्यादा होती है एन पी से. सो दिस इज करेक्ट, सी इसलिए करेक्ट हो गया. नेक्स्ट इज द स्मॉल डिक्रीज बिटवीन एलिमेंट वी एंड डब्ल्यू. अब यहाँ देखते हैं V एंड W. अब देखो यहाँ पे था हमारे पास ग्रुप 13, दिस इज ग्रुप 14, दिस इज ग्रुप 15 एंड ग्रुप 16. तो अब V है मेरा ग्रुप 15 का, तो इसका मतलब ये हो जाएगा मेरा NH2NP3, और W है 16 का विच इज NH2NP4. अगेन फुल, ये हाफ फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन है. तो ये स्टेबल है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकालना थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा. सो द स्मॉल डिक्रीज बिटवीन वी एंड डब्ल्यू इज ड्यू टू डिफरेंस इन स्टेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. सो दी इज ऑल्सो करेक्ट. सो फॉर दिस क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, द करेक्ट आंसर वुड बी सी एंड डी. आई होप ऑल दीज क्वेश्चन आर क्लियर टू यू.